नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुमन त्यागी और मैं आज आपको बताने जा रही हूँ स्वादिष्ट मावे के लड्डू जन्माष्टमी के उपलक्ष्य में। आप सभी को जन्माष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएं। तो ज़्यादा समय न लेते हुए मैं आपको सिखाने जा रही हूँ मावे के लड्डू। ये मावे के लड्डू आपको बिना बूरा के ही तैयार हो जाएंगे और इसमें मात्र 15 से 20 मिनट का समय लगेगा। तो दोस्तों, इस जन्माष्टमी आप इसे अवश्य ट्राई करें। आपको पसंद आती है तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करें और नीचे कमेंट में मुझे अपना एक्सपीरियंस शेयर करें। शुरू करते हैं मावे के लड्डू। तो इसके लिए जो हमें सामग्री की आवश्यकता होगी उसके लिए ये हमने लिया है मावा। ये 250 ग्राम मावा है मेरे पास। इसे मैंने हल्की आंच में बिना घी के गर्म कर लिया है। आप इसे गर्म करिएगा, इसका कलर ना चेंज होने पाए। और इसे गर्म करके ये मैंने ठंडा कर लिया है। देखिए मेरे पास है 250 ग्राम मावा। अब मुझे 250 ग्राम मावे के अनुसार ही जो इस सामग्री की आवश्यकता होगी वो ली है मैंने यहाँ 100 ग्राम पेठा। यह आसानी से आपको उपलब्ध हो जाता है। 100 ग्राम पेठा के साथ मैंने यहाँ इसके साथ जो दूसरी सामग्री ली है वो है 100 ग्राम नारियल का बरूदा। और उसको गार्निश के लिए मैंने थोड़े से लिए हैं यहाँ काजू। और अब यहाँ पे एक बड़ा सा बाउल ले लेंगे, उसमें सभी सामग्री जो हमारी थी उसे मिक्स कर लेंगे। ये पहले मैंने मावा निकाल लिया है। मावा निकालने के बाद मैंने इसमें डाला है जो हमारा पेठा था, उसको मैंने बारीक कद्दूकस कर लिया है और कद्दूकस करके ये इसमें डाल दिया है। इसे डालने के बाद मैं इसमें डालूँगी ये बरूदा गोले का। ये गोले का बरूदा मुझे सारा नहीं डालना है, मैंने 100 ग्राम लिया था। इसमें मैंने कुछ बरूदा निकाला है, थोड़ा सा रख लिया है ताकि ऊपर हम इसको लड्डू को वापस इसमें लपेट सकें। अब इसको खूब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये आपकी इच्छा पर है, आप इसे चम्मच से मिक्स करना चाहें, हाथ से भी अगर मिक्स करना चाहें तो हाथ से भी आप इसको मिक्स कर सकती हैं। सभी सामग्री को खूब अच्छे से मिक्स कर लें। देखिए यहाँ मैं इसको मिक्स कर रही हूँ पूरा खूब अच्छे से ताकि सब सामग्री आपस में मिल जाए। ये मिक्स करने के बाद मैं यहाँ इसमें डालूँगी 2-3 बूंद कलर। ये खाने वाला कलर आता है, किसी भी परचून की दुकान पे आपको खूब अच्छे से ही आसानी से उपलब्ध हो जाएगा। इसके बाद देखिए मैंने इसको यहाँ मिक्स कर लिया है हाथ की सहायता से। देखिए इसमें इसका कितना अच्छा कलर आ गया है। अब इसको ये हमारा मिश्रण तैयार हो गया और इसमें हाथ की सहायता से छोटे छोटे गोल लड्डू बना लूँगी। देखिएगा इस तरह ये मैंने गोल लड्डू बना रही इसके। और जो मैंने गोले का बारूदा रखा हुआ था उसमें इसको मैं ये लड्डुओं को वापस में लपेट लूँगी। देखिएगा इस तरह ये लड्डू बन गए हैं और मेरे पास जो गोले का बारूदा था मैंने इसको मिक्स उस पर लपेटा है और ये हमारे इस तरह के छोटे छोटे ये लड्डू देखिएगा इस तरह तैयार हो जाएंगे। अब मुझे इसको सभी सामग्री जो मेरी थी पूरा मिक्सचर, इसको मैं सभी के पूरे छोटे छोटे इसी तरह लड्डू पूरे बना लूँगी। देखिएगा ये मेरे लड्डू तैयार हो गए हैं। आप देख सकते हैं मेरे 250 ग्राम मावे में काफ़ी मात्रा में लड्डू बनकर तैयार हो गए हैं और कलर भी काफ़ी अच्छा आया है। अब मैं जो मेरे पास काजू थे मैं इनको सजाऊंगी। आप किसी को सर्व करने के लिए जब आप इसे सर्व करेंगे उसके लिए आप ऐसी कटोरियाँ ले सकते हैं। ये कागज़ की कटोरी बाज़ार में आपको आसानी से उपलब्ध हो जाएंगी और ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं आती। आप इसको चाहें तो ये 25-30 रुपये में पूरा पैकेट आता है और काफ़ी मात्रा में ये आपको उपलब्ध हो जाएंगी। आप इसको जब सजाएंगे तो आप इसे ऐसी कटोरी लेंगे। देख सकते हैं आप ये मैंने कटोरी ली है। इस कटोरी में एक लड्डू को ऐसे रखेंगे। रखने के बाद जो मेरे काजू थे उसमें ये कटा हुआ आधा काजू मैंने इसके ऊपर रखा है। इसके ऊपर रख आप इसको प्लेट में ऐसे जिस भी प्लेट में आप सर्व करना चाहें उस प्लेट में रख देंगे। इसी तरह हम बाकी कटोरियों में भी सारे लड्डू इसी तरह तैयार कर लेंगे। देखिए सारे लड्डू मैंने तैयार कर लिए हैं। काफ़ी अच्छा कलर आ गया है, देखने में बहुत ही स्वादिष्ट लग रहे हैं, डिलीशियस हैं। टेस्ट भी इनका आपको गज़ब लगेगा। आप इन्हें एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको ये पसंद आती है वीडियो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिए और इसी तरह की और रेसिपी आप जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस जन्माष्टमी आप इन्हें ज़रूर ट्राई करें। धन्यवाद।